मॉडल मॉडल मॉडल। ये कितने प्यारे हैं ये, असली बटरफ्लाई। बटरफ्लाई। हेलो। है इनके एग्स। हम गार्डन में जा रहे हैं, इसको बोलते हैं बटरफ्लाई म्यूजियम, सन फाउंटेन, बर्ड पार्क, स्कारी गार्डन। हम आए हैं बटरफ्लाई म्यूजियम में, देखते हैं अंदर क्या है। अरे यार इसकी क्या है, इसकी पढ़ाई कौन था, ये कौन घुसाया इसके अंदर? हाँ, असली बटरफ्लाई। बटरफ्लाई। असली बटरफ्लाई ये है, यहाँ से इसकी एंट्री है, तो वो चले चलो। वाह, ये बटरफ्लाई उड़ रहे हैं गाइस। तको देखो बटरफ्लाईज, ये घास हमारे यहाँ उड़ती है। गाड़ी नहीं दिख रही, इन्होंने लाके यहाँ छोड़ देना इसको। पकड़ना ही बटरफ्लाई पकड़। मेरे को बुला रहा हो, चलो। अब हम जा रहे हैं बर्ड सेंचुरी में। वाव, गुटका takut tayan. Black and white. Black and white. Wow. टक्कू का टाइम पास, टक्कू तेले हो रहे हो, पीछे चल के आ रहे देख। ये कितने प्यारे हैं ये। ओए दीपा अंदर कब घुसी? अंदर कब घुसी हो? टक्कू देख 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 उसने पंख फैलाए थे अभी। हाँ हाँ, ये पंख फैला रहा अपना मस्त। मॉडल मॉडल मॉडल। वाव वाव। ऊपर देखो दीपक। सुन, यहीं से निकल जाना साइड से। किस चीज का वेट कर रहे हो तुम? यहीं से निकल जाओ। वहाँ वेट कर रहे हो। ये असली है, देखो जो बाहर आ रखा है, ये असली आ रखा है। हाँ को दिखा, सारा दिखा ना उसको, देखो रेड वाला दिखा उसको। कुकू तको, कुकू तको, ये भी तको। कितना शोर कर रहा है देख। हम जाएंगे फ्री रेंज बर्ड्स में। फ्री बर्ड्स हैं, कितना अच्छा लग रहा है।
चिरपी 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 कर रही है। Feel the sounds. Hello. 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 And ये है इनके एग्स। चलो कम